हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप लोग अच्छे से स्टेनो की तैयारी कर रहे होंगे, प्लस आपके टाइपिंग की तैयारी कर रहे होंगे। काफ़ी अच्छी न्यूज़ आपके लिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में जूनियर कोर्ट असिस्टेंट की वैकेंसी निकल चुकी हैं और आपका डिटेल में डिस्कशन करते हैं इसमें क्या क्या है और इसका इंक्लूड इसमें आपका बेसिक पे कितना रहेगा और सैलरी आपकी HRA के इंक्लूड के साथ कितनी सैलरी आपकी मिलेगी। ओके, बेसिक सैलरी ओपन देगा 35,400 की वेगन वो बेसिक से पे रहेगा। इंक्लूड HR इसमें आपकी सैलरी बनेगी 72,040 रुपीज़। ओके, एसेंशियल क्वालिफिकेशन है बैचलर डिग्री, इसमें मिनिमम स्पीड आपकी 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश टाइपिंग है, नॉलेज ऑफ कंप्यूटर ऑपरेटर। ओके, एज आपकी 18 से लेकर 13 तक होनी चाहिए। रिजर्वेशन आपका वही सेम। उसके बाद स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, ये आपके 2 आवर्स का टेस्ट होएगा। इसमें आपका आएगा इंग्लिश, जनरल इंग्लिश क्वेश्चन इंक्लूडिंग कॉम्प्रिहेंशन 25, जनरल एप्टीट्यूड आएगा यानी कि मैथ आएगा इसमें आपका, और 25 मार्क्स की जीके आएगी। उसके बाद ऑब्जेक्टिव टाइप कंप्यूटर नॉलेज का टेस्ट होएगा आपका, 25 क्वेश्चन आएंगे। उसके बाद आपका टाइपिंग का भी टेस्ट होगा, इसमें आपका 3% मिस्टेक इसमें अलाउड होगा। डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होएगा। उसके बाद आपका इंग्लिश लैंग्वेज में कंसिस्टिंग ऑफ कॉम्प्रिहेंसिव पैसेज राइटिंग एंड एसे राइटिंग, यानी कि एसे राइटिंग का आपका 2 आवर्स का आपका आपके लिए आप यानी कि 2 आवर्स का ही टेस्ट होगा आपका। डिस्क्रिप्टिव यानी कि आपको इंग्लिश लैंग्वेज में ही आपको टेस्ट देना पड़ेगा, कोई इसमें हिंदी का नहीं है। The candidate who qualify the objective type written test and objective type computer knowledge test will be called on the typing test. On computer and descriptive test, those who qualify said test will be required to appear for a interview. उसके बाद आपका एक इंटरव्यू भी लिया जाएगा। इंटरव्यू बोर्ड एंड द क्वालिफाई इंटरव्यू द सिक्योरिंग मिनिमम ये आपका इंटरव्यू क्वालिफाई मार्क्स होगा सिर्फ। द टेस्ट विल बी कंडक्टेड एट 128 टेस्ट सेंटर होंगे, 98 स्टेट होंगे, यूनियन टेरिटरी एज पर एनेक्सर पर। इसमें आपका देख लीजिए आपका, चलो पहले ये देखते हैं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की डेट आपकी 5 यानी कि 5 फरवरी से आपकी डेट स्टार्ट हो जाएगी और उसके 8 मार्च 2025 तक ही आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसमें आप देख सकते हैं ये आपके लिए ही इंफॉर्मेशन दी, काफ़ी अच्छी वैकेंसी, आप इसको फिल करें। जो अगर बच्चे ने जिस बच्चे की तैयारी रिटन टेस्ट की प्लस टाइपिंग टेस्ट की वो बच्चा ज़रूर इस फॉर्म को फिल करे। इट इज़ वेरी वेरी इम्पेरेटिव स्टूडेंट्स। सो आप इसको फिल कीजिए, या आप इसको आपके नॉन में कोई भी आपका फ्रेंड सर्कल है उसको सेंड कीजिए, हमारी वीडियो को लाइक करें और इसको शेयर करें। थैंक यू वेरी मच।